मृत्यु का सच। कहानी एक राजा की। एक बार एक राजा शिकार खेलने गए हुए थे, तो जंगल में वापसी समय उनको बहुत थक गए थे, तो एक बट वृक्ष के नीचे बैठे हुए थे, आराम कर रहे थे। तभी एक सुंदर सी परी आई, उनके सामने खड़ी हो गई। उसके रूप को देख करके राजा ने का आकर्षण हुआ और राजा ने पूछा, तुम कौन हो देवी? उसने कहा, तुम्हारी मौत। ये सुनते ही राजा काँप उठे और कहा कि देवी क्या बोल रही हैं आप, फिर से एक बार सोच लीजिए। उसने कहा, मैं सोच समझ करके बोल रही हूँ। 1 महीने बाद इसी स्थान पर इसी समय तुम्हारी मृत्यु लिखी है। ये बात सुनकर के राजा को बहुत शौक लगा, बहुत दुखी हुआ। अपने राजमहल को वापस आया, दिन रात उदास रहने लगा। उसको कुछ समझ में नहीं आ रहा था, क्या करूं क्या न करूं। उसने अपने दोनों पैर को कटवा दिया और कहा कि अब ना हमारे पैर होंगे, ना हम कहीं जाएंगे। दूसरे राज्य का राजा का संदेशा आया कि वह राजा बहुत बीमार है और अगर ये राजा उनसे मिलने नहीं जाते तो वह मृत्यु को प्राप्त हो जाएंगे। जिन राजा ने अपना पैर कटवाया था, इनके ऊपर उस राजा का बहुत एहसान था। इतना एहसान दबे हुए थे, कहीं बहुत बड़ा एहसान किया था उन राजा ने। तो इन राजा ने कहा कि अगर मैं उनके पास नहीं जाऊंगा, मेरे न जाने के कारण उनकी मृत्यु हो जाए, तो मैं बहुत पाप का भागी बनूंगा। और इनके दिमाग से पूरी तरह से निकल गया था कि मैंने अपना पैर क्यों कटवाया। उन्होंने कहा, मेरे पैर भी नहीं है और मैं जा भी नहीं पा रहा हूँ, क्या करूँ क्या न करूँ। तो कुछ इनके सैनिक लोग तैयार हुए कि राजा साहब, मैं आपको पालकी में बैठाल करके वहाँ उस राज तक ले चलूँगा। राजा सहमत हो गए। पालकी आई और राजा को बढ़िया सुंदर पालकी में बैठाल करके ले जाना हुआ। और जैसे ही 1 महीना का समय बीता, राजा उस जंगल में पहुँचा और वहाँ पहुँचते पहुँचते बट वृक्ष के नीचे पहुँचते कहारों को इतना तेज से प्यास लगी कि वो राजा को पालकी रख करके और कहीं पानी की तलाश में निकल गए। अब राजा को तुरंत उस लड़की की बात याद आई जो उसको 1 महीना पूर्व बताई गई थी कि तुम्हारी मृत्यु इसी समय यहीं पर होगी। इसी समय एक शेर आया और राजा के पैर भी नहीं थे। राजा पर ऐसा झपट्टा मारा कि राजा मृत्यु को प्राप्त हो गया। तो मित्रों, बिल्कुल सही है कि मृत्यु कब, कहाँ, किस समय, कैसे होनी है, इसको कोई नहीं टाल सकता है। ये पूर्व निर्धारित है। कहावत है कि जो ब्रह्मा ने लिख दिया, छठी रात के अंत, राई घटे न तिल बढ़े, रहो रे जीव निशंक।